ज्यादा पीछे क्यों जा रही है? ले गीली हो जाएगी। कोई बात नहीं। सारा गुस्सा ले चुका है। ले यूं नु काटूं को बैठ जा। ऊपर कूदा। मेरी कड़ा मां मंदिर बैठ गया के कूदना दिए इटकड़ जा। एक गुस्सा हो रहा है। हो गए? खत्म हो गए? हैं? हो गए। तावड़े ही हो गए थे तो। लो चलो मंदिर के वहाँ से चने ले लेंगे फिर आगे के लिए थोड़े बहुत। जो जिसका नसीब में लिखा उसमें मिल जाएगा बस। ले चलो देख रहा है तुम अब आगे न होले आजे फटाफट आगे डिक्की बा इसको हटा। हट हट डाले